हेलो दोस्तों, नमस्कार। हेयर वी हैव 2024 जावा 42FJ। इस बाइक का एक शोरूम प्राइस है 2.18 लैक्स एंड ऑन रोड प्राइस है 2.65 लैक्स। ये जो कलर आप देख रहे हो वो है मैट कॉस्मो ब्लू कलर। अभी मैं आपको सुनाने वाला हूँ इस बाइक की एग्जॉस्ट नोट। इसकी फुल डिटेल रिव्यू चैनल पे लाइव है, प्लीज चेक। डू लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू।